देखिए दोस्तों, गर्मी का सीज़न है और हम इंसान तो अपनी मर्ज़ी से पानी पी लेते हैं, पर कुछ जगह ऐसी होती हैं जहाँ ज़्यादा गर्मी पड़ती है, दूर दूर तक पानी नहीं होता है। तो आप प्लीज़ पक्षियों के लिए इस तरीके से जो है पानी की व्यवस्था कर सकते हैं। तो जो मैंने अभी ये व्यवस्था की है पक्षियों के लिए, क्योंकि नॉर्थ इंडिया में अभी गर्मी काफ़ी तेज़ी से पड़ रही है और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गर्म हवाएं चल रही हैं, जिसके कारण जो है जगह जगह भरा हुआ पानी भी सूख गया है। तो मैंने सोचा छोटी सी पहल मैं करूं, थोड़ा सा पक्षियों के लिए जो है पानी की मदद की जाए। तो मैंने इस तरीके से एक प्लास्टिक की बोतल में पानी लेकर उसको लटका दिया।